जो सुकून देती है वो शहर की हवा में कहाँ मिलता है। जो स्वाद चूल्हे की रोटी में है वो गैस किसी की रोटी में कहाँ मिलता है। तभी तो तरसते हैं लोग यहाँ आने को। शहर का तनाव खो सा जाता है यहाँ के नज़ारों में, क्योंकि हरारत का जो सुकून है सिर्फ गाँव के पेड़ों की छाँव में ही तो है।